जाओ यहाँ से। तुम अपना पिछवाड़ा लेके जाओ। जाओ जाओ यहाँ से, निकलो निकलो यहाँ से। अरे तो यार मुझे लग रहा है चने की दाल फंस गई है, इकट्ठा पाद का फ्लो नहीं आ रहा है, पका ही नहीं है चने की दाल, वो टाइट रहेगी, फंस गई है वो। तब तो बड़ी लप लप करके खा के बड़ी टेस्टी बनी है, बड़ी टेस्टी बनी है। और तुम्हारी चने की दाल फंस गई तो जाके निकाल के आओ ना उसको। अरे उधर जाओ। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों एक बार रंजन ने प्रैंक किया था, बात रही थी, एंड में पता चला था कि वो इस स्पीकर का यूज करके बात की आवाज निकाल रही थी, यानी फार्टिंग साउंड। तो दोस्तों मैं भी वही प्रैंक करने आ रहा हूँ। बस अंतर ये है कि रंजना ना ये मूवी देखते देखते सो गई और डुग्गू को भी सुला दिया। तो अंतर बस इतना है कि मैं आज पहले से ही पात रहा था, क्योंकि आज मैंने खाई थी चने की दाल, तो उस वजह से मुझे ज़्यादा पाद आ रहे थे। तो मैं सोचा क्यों ना प्रैंक कर लूं, क्योंकि एक दो पाद तो फिर भी रियल में आ जाएंगे, उसकी बदबू और फिर ये साउंड। तो करते हैं धमाकेदार प्रैंक, ठीक है ना फ्रेंड। चलो पसंद आया लाइक जरूर करना, चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं वीडियो के एंड में, करते हैं शुरुआत। A few moments later. रंजना, रंजना नींबू रखा है क्या किचन में? हाँ वो देख लो जाकर, आधा रखा होगा बताओ। क्या कर रही हो? कुछ नहीं यार, ये क्या कर रही हो? हिला रही है उसमें। थोड़ा टहल लो। अरे तो क्या करूं यार, हद कर दिया तुमने तो। गैस की दवा खा लो ना कोई। Five minutes later. राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो। हाँ इधर ही करना है तुमको, उधर नहीं छोड़ सकते हो। अरे यार इधर की साइड से ही ज्यादा प्रेशर बनता है, निकलता हाँ है। सीधे इधर हमारी तरफ आ रहा है ये बच्चा, सो रहा है। उधर करके सो, उधर करो ना। अरे फिर भी होगा तो कमरे में ही ना, बदबू तो कमरे में ही फैलेगी ना। बात तो सही है। रुको इधर आ जाओ। खा लोगे पहले दबा के, फिर रात में पात पात के दिमाग खराब कर दोगे। क्यों चने की दाल की कचौड़ी बनाई तुमने? नहीं मैंने कही थी दूध के खाओ, दबा के खाओगे पहले, फिर बाद में परेशान करोगे रात में। दवा नहीं खा सकते हो कोई। खा तो ली। अरे पॉटी कराओ, पेट साफ कर लो अपना। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। तो क्या एकदम खाना खाओ पर पचे आता है तुरंत, बाद आता है गैस बनती है। ऐसा थोड़ी ना कि पॉटी आ जाएगी, बाद आ रहे तो समझिए अभी खाना खाया 3 घंटे पहले, 12 बज रहे तो पॉटी आ जाएगी। हाँ, सुबह ही तो आएगी ना। नीचे से भी बजा लो और ऊपर से भी बजा लो। नो एक चीज तो बंद रखो अपनी। बोले जा रहे हो फालतू में, ये नहीं है, चुपचाप सो जाओ।
अरे दादा तुम सोने दोगे कि नहीं? अरे तुम यार टॉयलेट जाओ, जाओ फ्रेश हो टॉयलेट थोड़ी ना आया मुझे। नहीं फ्रेश हो क्या, हो जाओ। अरे दादा रुको इधर आ यार, पापा ना ये पाट पाट के दिमाग खराब कर रहे हैं। रुको इधर आ यार, तुम मुंह बंद कर ले, चुप, मुंह ढक लो अपना। तेरे पापा ने पाट पाट के दिमाग खराब कर रहे हैं यहाँ पे। अरे तो पाद आ रहा है तो यार क्या कर रहे हैं यार, किसी दूसरे के घर में जाके पाद है। ये क्या बात करता है यार? जाओ उधर जा, सोफे पे जाके सो, वहां सोते हुए पाद आ रहा है, तुम नहीं पादती हो। तुम्हारी इतनी नहीं पाती हो, इस तरह से कभी कभार हो जाता ये नहीं है। खूब पादती हो, लंबी लंबी ऐसे आती, ट्रेनों की सी आवाज आती है, ठीक है। ट्रेनों की से तो आती है, तुम्हारी हाँ। जनरेटर जैसी आती है, जनरेटर जैसी। सोफे पे चले जाओ, मैं बस नहीं, सोने दो, मैं कहीं नहीं जाऊंगा, ठीक है। अभी डिस्टर्बेंस मत। खुद पा दो तो कोई बात नहीं है, मैं तुम्हारी तरह नाटक नहीं करता, मैं सिर्फ अपना मुंह ढक लेता हूँ। सुन लो मेरी बात, ठीक है। और दूसरा कोई पा दे, तुम बहुत बड़ा नाटक करती हो, मुमताज हो रही है। जाओ चलिए आओ ताजमहल में सोने, जाओ। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। हाँ नहीं तो एक तो पाद लो ऊपर से और दिमाग खराब कर लो बोल बोल करके, सो नहीं सकते आराम से। गुग्गू मेरा बच्चा, सो जा। वेरी 1 minute later. हमें पिछवाड़ा दिखा रहे हो। जाओ यहाँ से, जाओ उधर। दिमाग खराब कर रखा है यार तुमने, पता नहीं कौन कौन से डायरेक्शन में निकाल रहे हो, कौन कौन से पोजीशन में। दिमाग खराब करके रख दिया है, सोने नहीं दोगे। अपना कंबल लेके आओ, मेरे कंबल में मत सोना। मैं कंबल ओढ़ा ही नहीं। दिमाग खराब करके रख दिया आज के बाद जिंदगी में कभी तुम्हारे लिए चने की कचौड़ी तुम्हारे कहने पे तो कभी नहीं बनाऊंगी, कभी नहीं, हाँ तो बनाना। ठीक है। हाँ मुंह से भी निकाल लो, मुंह से भी निकाल लो, पिछवाड़े से भी निकाल लो। सोने नहीं दोगे चैन से। मेरे को लग रहा है यार उल्टी सी भी आ रही है। हाँ निकाल लो, ये भी कर लो ना। दिमाग खराब करके रख दिया मेरा। होगे ना सोने दोगे, उसको तो बुढ़ापे में नींद आती नहीं है। रुको ढंग से सो बेटा, ऐसा सर। ऐसे चल रहा, मुझे भी ठंड लग रही है, ठीक है। मैं भी ओढ़ूंगा, जब तुम पादती है तो मैं तुमसे कंबल नहीं छीनता हूँ। ज्यादा कहीं किसी की कहीं की अंग्रेजन मत बोले, ठीक है। जब तू पादती है तो हम तो उससे कुछ नहीं कहते हैं। ये कौन सी बात है अंग्रेजी, क्या है ये सब फालतू और बात? क्या, जब तुमको गैस आ रही है तो मेरे कंबल में मत सो, ठीक है। ये भी गंदा कर दोगे। मेरा कंबल जाओ अपने लेके आओ दूसरा वाला। हाँ चल। मैंने कहा ना नहीं दूंगी। वो मोटा है, वो तू ओढ़ ले उसको, मुझे यही मैं चाहिए। नहीं ओढ़ रही, हटो यहाँ से। उधर जाओ अपना दूसरा अलग सो जा करके, फिर लग रही है वहां जाके सो सोफे पे। अब अगर तुमने अपना पाप निकाल लेना बता दे, दिमाग खराब कर दूंगी, दिमाग खराब कर दूंगी। डाइजन रखी है वो खा लो, खाली फ्रेश होके आ जाओ, पोटी करके आओ। ओ भाई ये सब पेट जब खाली खाते हो हैं, जाएगा। जब ये सब जब खाते हैं, जब गैस नहीं निकल रही हो, पेट में दर्द हो रहा हो, जब गैस तो ऑलरेडी निकल रही है तो फिर मैं क्यों खाऊं ये डाइजन। और पोटी करो, पेट साफ हो जाएगा, पेट साफ करके आओ। खाना अभी खाया, कहां से पेट साफ है, पेट खाना सुबह अभी साफ हो। खाया, टाइम देख रहे हो अभी कितना का हो गया? मतलब 3-4 घंटे पहले भी बात ये कर चुका हूं मैं, ठीक है। सुनती है नहीं, दिन होता ना तो अभी दूसरी बार फिर खा लेते।
A few inches later. तुम अपना पिछवाड़ा लेके जाओ, जाओ जाओ यहाँ से, निकलो निकलो यहाँ से। तूने मुझे जितनी लातें मारी है ना सुबह में, सारी लातें तुझे मारूंगा मैं। अपना पिछवाड़ा लेके जाओ तो सारी लातें चलाऊंगा तुझ पर। हद में जा रखी है यार, इतनी भयंकर भाग रहे हैं ना। आज से नींद भी उठ जाए, खराब हो जा रही है बार बार मेरी। इतनी बड़ी नींद खराब हो रही है, इतनी जोर का पाद रहा हूँ मैं। और क्या खराब कर रखा है। जो जाके उधर अरे पाद आएगा तो पा देंगे ही यार, देख ले बस। जाओ उधर जाओ सोफे पे। नवीन मत कर। अरे तो यार मुझे लग रहा है चने की दाल फंस गई है, इकट्ठा पाद का फ्लो नहीं आ रहा है। रुक रुक के आ रहा है। सही में चने की दाल तुमने ना पकाई नहीं है, चने की दाल वो टाइट रहेगी, फंस गई है वो। सही बता रहा हूँ मैं, मोटे अच्छा नहीं बनाया तुमने। ठूस रहे थे तो तुम चने की दाल कच्ची पक्की तब नहीं दिखाई दे, तब तो बड़ी लप लप करके खा के बड़ी टेस्टी बनी है, बड़ी टेस्टी बनी है। और तुम्हारी चने की दाल फंस गई तो जाके निकाल के आओ ना उसको। पहले गैस निकल जाए ढंग से तभी तो। अरे देख उधर जाओ, जाओ उधर, उधर जाओ ना, वहां जाओ, वहां जाके सो। मेरे बेड से हटो। पूरे कमरे में ना पूरा वातावरण खराब करके रखी है पूरे मेरे रूम का। तो तुम मुंह मत कर, मेरा बच्चा सो रहा है बेचारा, गंदी गैस जा रही होगी इसके मुंह में। कितना करोगे यार? ज्यादा लात से मार रही है। कितना आ रहा है तुमको? इतना सारा आता है क्या? तेरे को भी तो आया था आज से 11 महीने पहले, इतने ही लंबे लंबे और इतना सारा। तो मैंने कुछ खा लिया होगा उसको, गुस्सा आया पर तुम्हारी नहीं तरह कुछ इतना नहीं आया खाया था, ये करा था ये। बट साउंड इफेक्ट हाँ प्रैंक। और मैं कर रहा हूँ ब्लूटूथ स्पीकर से, ठीक है, जैसे कि तूने किया था, समझी? बढ़िया ही। जा ले लिया हमने बदला, जा जा ले जाओ अपनी तशरीफ उधर, जा जा ले जाओ जा। तमीज नहीं है क्या? बदतमीज है। क्यों लात मारी थी? कैसे मारी? एक तो सोने नहीं दिया, नींद खराब कर दी, प्रैंक कर रहे हैं और ऊपर से बदतमीजी कर रहे हैं। बदतमीजी क्या है? तुम मेरी जगह बैठी, मैं ले आओ अपनी तशरीफ, पलट दी मैंने। तो बात रहे हो तो तुम्हें भगाने के लिए आई थी ना मैं यहाँ पे। बदबू तो सिर्फ 2 ही बार आई होगी ना। मतलब 2 बार असलियत में किया था ना, 2 बार असलियत में किया था, उसकी बदबू नहीं भरी हुई कमरे में। वो तो एसी निकाल के फेंक नहीं देता है। पार्टी करके आ जाओ। हाँ ये बात भी है, अभी तो और आई। अभी तुमने मेरी नींद खराब की ना, तो देख लेना नवीन। अरे चलो, वो तो नींद इसलिए खराब हो रही थी, वो स्पीकर से हो रही थी ना। तो स्पीकर से वो तो ठीक है, पर रियल में भी तो कर रहे हो, रियल में भी तो बदबू नहीं आ रही है। रियल वाली आवाज कितनी तेज थी। चलो दोस्तों, जो भी है, मजा आया मुझे इस प्रैंक को करने में। इसको मजा आया और नहीं आया, मुझे तो आएगा ही, रात में हमारी नींद जो खराब कर दी है तुमने। चलो फ्रेंड्स, बाय बाय। लाइक शेयर कमेंट करना मत भूले, सब्सक्राइब करना भी ना भूले।